हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बताने वाले आप कैसे नोटिफिकेशन रिंगटोन सेट कर सकते हो वीवो मोबाइल फ़ोन में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग में मूव होने सेटिंग में मूव होने के बाद आपको ऐसे स्क्रॉल करके आने, ठीक है। फिर यहाँ नीचे में आपको मिलेंगे साउंड के ऑप्शन, इसमें आपको साउंड पे क्लिक करनी है। साउंड पे क्लिक करने के बाद आपको और थोड़ी सी स्क्रॉल करके आने, फिर यहाँ आपको मिलेंगे नोटिफिकेशन रिंगटोन। इसमें आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन में क्लिक कर देनी है। नोटिफिकेशन रिंगटोन में क्लिक करने के बाद यहाँ आपको बहुत सारे रिंगटोन सेट करने के लिए मिलेंगे, तो बस ऐसे क्लिक करके सुन सकते हो, ठीक है। क्लिक कर करके सुन लेना। फिर आप सेट करना चाहते हो तो अगर सिंगल टैप से ना सेट हो जाते तो सही बात है। अगर सिंगल टैप करने के बाद सेट नहीं हो रही तो डबल टैप करने हैं लगातार, ठीक है। यानी कि 2 बार आपको लगातार क्लिक करनी है, फिर उसके बाद सेट हो जाएंगे। जैसे कि मैं इसमें अभी ना क्लिक कर देती हूँ, ठीक है। तो मैंने क्लिक कर चुके हैं, पर यहाँ साउंड नहीं आ रहा, तो मैं इसको थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा देती हूँ। ओके, तो इसका वॉल्यूम तो नहीं हो रही, शायद मैंने वाइब्रेट किया इसकी वजह से। ठीक, तो हो चुके ये सब कुछ हो रहे हैं अभी, ठीक है। तो मैं इसको ना जल्दी से बंद कर देती हूँ, नहीं तो ना कॉपीराइट आ जाएंगे वीडियोस पे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए फ्रेंड्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।